दोस्तों हमारे पास है मोस्टर बलून। इसका साइज इतना होता है कि आपको बताने का जरूरी है। आज हम मोस्टर बलून को रोड रोलर पे सलेंसर में लगाएंगे। वीडियो में बहुत ही मजा आने वाला है। रिक्वेस्ट है वीडियो को लास्ट तक देखें, मगर उससे पहले इस वीडियो को लाइक करना और जिन लोगों ने पहले से सब्सक्राइब कर रखा है उनको दिल से सलाम, और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले। चलिए अब मोस्टर बलून को सलेंसर में लगा के देखते हैं। जैसे ही मोस्टर बलून सलेंसर में लगा के देखते हैं गाइस, जो नजारा दिख के है ना बहुत ही खतरनाक था। जैसे कि आप वीडियो में देख ही सकते हैं, बहुत ही तेजी से बैलून फूटने लगता है, अचानक से बैलून फूट जाता है। गाइस ये नजारा बहुत ही कमाल का लग रहा था। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब, और इस वक्त आपके जेब में कितने कमेंट में जरूर बताइएगा।